अस्सलाम वालेकुम गाइस। इसे कौवों ने मारा है और बहुत बुरा मारा है। कोयल बहुत ही खूबसूरत कोयल है, देख सकते हैं इसकी आंखें रेड हैं। इसको बचाने की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन पता नहीं है बचती है कि नहीं। दरख्त से गिरी है बहुत ज़ोर से, खून निकल रहा है इसका, ब्लीडिंग हो रही है काफ़ी ज़्यादा इसकी। अब इसको मैंने पानी पिलाया तो ये कुछ बेहतर लग रही है, लेकिन अल्लाह करे ये बचे। अगर ये नहीं ठीक होती तो मैं इसको अपने साथ अपने घर ले जाऊंगी और इसको पानी शानी पिला के दवाई शाई पिला के ठीक करके, आप सब दुआ करें कि ये ठीक हो जाए। मैं फिर इसको यहीं दोबारा छोड़ूंगी। पहले भी मैंने एक परिंदा यहीं छोड़ा था, ठीक हो गया था, तो मैं इसको दोबारा वापस ले आई थी। अब अल्लाह करे ये ठीक हो जाए कोयल, तो मैं दोबारा इसको यहीं पर छोड़ूंगी। तो इसको मैं उठा के, तो अब मैं इसे पानी शानी पिलाया तो ये काफ़ी बेहतर लग रही है। लेकिन पहले जो इसकी हालत थी वो ज़्यादा डेंजरस थी। अब देखते हैं ये बचती है कि नहीं बचती।